आज का हमारा टॉपिक है हम अपने बच्चे को ठंड से कैसे बचाएं और बहुत ही आसान सा तरीका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर शहबाज। आज का हमारा टॉपिक है अपने बच्चे को ठंड से कैसे बचाएं। वो मैं तरीका आपको बताऊंगा और अपने बच्चे को बड़ी आसानी के साथ ठंड से बचा सकते हैं। वो किस तरीके से? एक प्याली आपने सरसों के तेल के लेनी है और 1 चम्मच आपने अजवाइन का लेना है। 2 चुटकी आपने हल्दी के लेने हैं और 1 चुटकी आपने जाफरान की लेनी है और 3 जवे आपने लहसुन के लेने हैं। इन सारी चीजों को आपने मिक्स कर लेना और हल्की आंच के ऊपर देचकी में इसको डाल दें और इसको आप इतना पकाएं जब तक कि आपके जो लहसुन के जोवे वो ब्लैक ना हो जाएं। जब वो बिल्कुल ब्लैक स्याह हो जाएंगे फिर आपने इसको नीचे उतार लेना है, इसको ठंडा होने देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा इसको छान कर आप किसी शीशे की बोतल में इसको सेव कर लें। और आपने करना क्या है, आपने अपने बच्चे की पसलियों और सीने पर इसको हल्की हल्की सी मसाज करें। मसाज करने से पहले आपने वो तेल जो बनाया हुआ है उसको आप हल्का सा नीम गर्म कर लें। फिर आप अपने बच्चे की पसलियों और सीने के ऊपर हल्की सी मसाज करें। मसाज करने के बाद फिर आप उसको कपड़े पहना दें। कपड़े पहनाए भी आप कपड़े ऊपर करके भी उसकी मसाज कर सकते हैं। देखें कि आपके बच्चे को ये पूरी सर्दी नहीं लगेगी। जो बच्चे अक्सर सर्दी की वजह से बीमार हो जाते हैं वो बिल्कुल बीमार नहीं होंगे और सेहतमंद रहेंगे। इस तरीके को आप दिन में 1 बार करें। तो रोजाना अगर नहीं भी करना चाहते तो आप हफ्ते में 3 दफा इसी तरह ही आप करें। आपके बच्चे को कभी सर्दी नहीं लगेगी और आपकी सर्दियों का यह सीजन बहुत ही आसानी के साथ गुजर जाएगा। आपके बच्चे सेहतमंद और तंदुरुस्त रहेंगे। मेरी वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगा एक और वीडियो के साथ। मुझे दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।